खुदा इसमें से अजीम अजराई नाम में आप सबकी खिदमत में इस्लाम करता हूँ मेरा नाम पादी मैन है और एक नए टॉपिक के साथ जो बातें में सीख रहे हैं और मेरा ईमान है कि उसके वसीला से आपने बरकत हासिल की होगी और ने अपने ईमान में मजबूती हासिल की होगी आइए मुकदलाम में से खुरूशी किताब तो उसका बारवा बाप और उसकी पाँचवीं आयसे हम सीखना शुरू करेंगे फरमाया गया है तुम्हारा बर्रा बेब और यसल अंदार और ऐसा बच्चा या तो भेड़ों में से चुन कर लेना या बकरियों में से और तुम तो उसे इस महीने की चौदहवीं तारीख को रख छोड़ना और इस के कबीलों की सारी जमात शाम उसे ज़िबा करें और थोड़ा सा खून लेकर जिन घरों में वो उसे खाएं उनके दरवाजों के दोनों बाजुओं और ऊपर की चौखट पर लगा दें और वह उसके गोश्त को उसी रात आग पर भून कर बेखबेरी रोटी और कड़वे साग पान के साथ खा लें और उसे कच्चा या पानी में उबालकर हरगिज़ ना खाना बल्कि उसको सार और पाए और अंदर अंदरूनी अजात समेत आग पर ढूंढ कर खाना पागलम के बड़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो हामिद सो सीजो मैंने एक मौलवी साहब की वीडियो देखी बल्कि दो मुला साहब की। और मुझे देखकर दुख भी हुआ और मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ के एक मौलवी साहब ये कह रहे थे कि हम जो क़ुरबानिया गोश्त है वो अपने इस्लामी भाइयों को ये कह रहे थे कह रहे थे कि हम कुरबानिया गोश्त से किसी भी गैर मुस्लिम को नहीं दे सकते और उसमें उसने जो लफज इस्तेमाल किए यानी उसने कहा कि जो आपके यहाँ सफाई करता है जो आपके यहाँ झाड़ू लगाता है गड्ढा साफ करता है और इस तरह की बातें उसने की तो मुझे उससे बड़ा दुख हुआ और मुझे अपने मसीह कौम को मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि ब्रा मेहरबानी आप किसी के दरवाजे पर मत जाएं आप मत मांगने जाए रखें आप अगर इस इन दिनों में गोश नहीं खाएंगे तो पूरा साल भी नहीं खाया तो मत आप कौम को हमारा खुदा तो वो है जब बन कौम ने कहा कि हमें गोश्त खाने को कौन देगा हाय वो मुस्तर के अंदर हड हाय वो गंद हाय वो साग हाय वो प्यास अकल हीरे याद आते हैं तो खुदा ने क्या किया मेरे और आपके खुदा ने जो जिंदा और कादरे मुतलिक है उसने उनको बटेर खलाए है ले लिया। आप याद रखें कि बटेर कितनी महंगी गजा है और फिर इस कदर बटेर उनको खिला दिए आप क्यों छोटे छोटे होते हैं अपनी और अपने और अपने खुदा के नाम की बेजती का बायस बनते हैं और एक साहब कह रहे थे कि जब हम किसी मुस्लिम को ये देते हैं, तो वो नहीं है। जब वो भी गुजारिश है, तो है जो आपके दोस्त हैं आप उनको कहे कि भाई आप ही की तालीम के मुताबिक हम नहीं ले सकते हमारी तालीम भी यही है हम नहीं ले सकते और आपके कह रहे हैं कि हम नहीं ले सकते और आप हमें नहीं दे सकते वो जायज नहीं हो जाएगी तो इसमें आपको डरने की जरूरत नहीं है आपकी करो गौर कर उनके पास शाही खुराक थी अहिता मांग मांगे दूर कह रहे हमें गोश दो तो शापर उठा रहा फिर मगर पीछे पीछे फिर रहे हैं और लोगों से बेजत भी हो रहे है और अपने आप वा, वा वाले हैं। हैं। वा वो आपके बारे में ये सोचते हैं जो आपका दोस्त होगा वो कहेगा ये यूनिवर्सिटी फेलो है ये मेरे साथ कोलिक है ये मेरा हम है वो तो ये भी तो कह सकता है लेकिन उनकी सोच एक जो है वो नेगेटिव है और उसको परवान चढ़ा रहे हैं तो दानिया खुराक का पूरा मौका लेकिन उन्होंने रिक्वेस्ट की उन्होंने कहा कि हमें शाही फुराक से हम अपने आपको निपात नहीं करना चाहते आप इस बात को याद रखें आप अपने आप को निपाह कर लेते हैं जबकि आपका बर्रा खुदा मुजस्सि कुर्बान हुआ आप आपके गुनाह भी माफ हो चुके आप अपनी जमीनी है पर है हम गरीब हैं इधर हमारे पास ये मिसाइल है ये मिसाइल है आप आसमानी हैं जमीनी है ही नहीं है तो उन्होंने कहा हम इस शाही फुराक को ठोकर मारते हैं हमें खाने को साथ पा दिया जाए और दस रोज तक तू हमें संभाले तो कलाम में लिखा है कि उनके जो चेहरे थे वो बाकी नौजवानों के चेहरों से जो शाही खुराक आते थे दस दर्जे उनको बेहतर पाया अगर आप खुदामंद के हैं तो आप दस दर्जा बेहतर होंगे अपने दिल को खुदा के कलाम से रोशन रखें अपने चेहरे को खुदावन के चेहरे की रोशनी में लेकर चढ़े आपके चेहरे रोशन हो आप ब्लेस्ड हो आप खुदाम के पीछे चले आप क्यों इधर उधर डगमगा रहे हैं आप क्यों ईमान को को मसीह दूसरों के पीछे भाग रहे हैं आप यस्सु ने आपको मोल लिया है अपने खून के वसीला से आप तो अबीज के हाथों जुल्म उठा उठा रहे थे आ, हम तो गुनाह में फंसे हुए थे दलदल कीचड़ -दल में जब मसीह ने निकाला तो यहां बनी कौन के बारे में देखे जो हवाला बड़ा हमने लिखा है खुदा ने पहले से हुक्म दिया कि अपने खानदान पीछे बरवा लेना और फिर उसका खून अपने दरवाजे की ऊपर की पर पर दोनों लगाना ताकि जब मौत या फरिश्ता गुजरेगा पिलौटों को मारता हुआ तो फिर वो तुम्हारे घरों को छोड़ जाएगा क्या आज यस् का लहू हमारे बदनों पर उसका लहू हमारे दरवाजे चौकटों पर नहीं जो हर बला हर वबा हर तपाली से हमें बचाने की कुदरत रखता है तो मेरे अजीजों मैं आपको घर छोड़ना चाहता हूँ आपकी करना चाहता हूँ आप यस्ु मसीह के हैं यस्सु मसीह वाली मां रखें उस लहू के वसीला से आप पाप किए गए हैं मुकद्दस किए गए हैं और उस लहू के वसीला से आपकी मख़सी हो चुकी है निजात हो चुकी है आप अपने आप को मजबूत करें आप चांद बोटियों की खातर चांद नवालों की खातर चांद वक्त की किसी भी तरह की बात इस वापस से अपने फ्रेंड्स को अपने स्कूल फैलोज यूनिवर्सिटी फैलोज को लीग को नेबर्स को जरूर कहें हम आपसे प्यार करते हैं लेकिन हम इस कुर्बान का आपके शरीक नहीं है क्योंकि मेरा मसीहा मसरूफ़ जो है मेरा बर्रा जो है वो कुर्बान हो चुका है और मेरे ऊपर जो लहू लगा हुआ है वो वो है जिसको देखकर मौत का फिश्ता जो है वो गुजर जाता है यू बैस खुदा के बसर से आप सबको खबर करते हैं